السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ ولا اہلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، آپ تمام بچوں کا اور بڑوں کا بھی استقبال ہے ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام میں. اور آج ہم انشاءاللہ اپنا اگلا سیکشن شروع کرتے ہیں. آج ہمارے عبادہ کے سیکشن میں ہم طہارہ کے بارے میں دیکھنے والے ہیں، لیکن سیکھنے سے پہلے ہے ہمارے لیے ایک بہت ہی مشکل گیم. یہ گیم صرف مشکل نہیں، ساتھ ساتھ میں خطرناک بھی ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ ہمارے سامنے ہے دو ٹرے بھر کر مٹی والا پانی. پہلے آپ یہ بتاؤ کہ مٹی والے پانی اگر آپ کے کپڑوں پہ آ جائے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ گندا. آپ کو گندا. ٹھیک ہے، تو گیم اس طرح سے ہے، یہ ہے بال. یہ بال جو آپ کے اس چھوٹے سے پورشن میں آپ اگر باؤنس کر کے پکڑ لیں گے 10 times، جو یہ کر لے گا اس کو ملنے والا ہے یہ سٹار، اور جو نہیں کر پائے گا اس کو ملے گا یہ کیچڑ اس کے کپڑوں پہ، اور میں تو کھڑا ہو جاؤں گا. کتنی بار کرنا ہے باؤنس؟ 10 times. تو آپ میں سے کون تیار ہے؟ ہم سٹارٹ کریں گے یسرا سے. یسرا، آپ کو کیا کرنا ہے؟ یہ باؤنس کرنا ہے. کھڑے ہو جائیے، لیکن باؤنس کہاں کرنا ہے؟ اس میں نہیں کرنا ہے، ادھر کرنا ہے اور پکڑنا ہے، اور نہیں کر پایا تو کہاں جائے گا آپ دیکھ سکتے ہو. ہاں، چلو سٹارٹ. ویری گڈ، ون اور پہنچ گیا، نو پرابلم. ٹو، دو سوال رہن دو دری. ٹو میں سے ایک وہاں پہنچ چکا ہے. تھری، فور سلپ ہو گیا. فائیو، ویری گڈ. سکس، ویری گڈ. سیون، ویری گڈ. ایٹ سلپ تھا. نائن سلپ ہے. نائن میں سے تین سلپ ہے اور ایک یہاں ہے. ٹینتھ میں سے چھ سلپ ہو گئے. تو یسرا نے 10 فنش کیے، اور 10 میں سے آپ کے 5 سلپ ہوئے اور ایک وہاں پہنچا. ہاں، یعنی کہ ٹوٹل 6 سلپ ہے. نو پرابلم، آپ نے ٹرائی کیا، اس وجہ سے ٹرائی کرنے کے لیے آپ کو ملے گا ایک چھوٹا سٹار، اور اگر کر لیتے 10 کے 10 تو آپ کو یہ ملتا ایک بڑا سٹار. نو پرابلم، ٹرائی کرنے کے لیے ایک چھوٹا سٹار. اب کون نیکسٹ جانا چاہے گا؟ میں. آپ کریں گے؟ عبداللہ. ٹھیک ہے، عبداللہ از نیکسٹ. یہ میں کلین کر کے آپ کو دے دیتا ہوں. چلیے، عبداللہ از نیکسٹ، یہ لیجیے. عبداللہ کے بعد میں کیا کرنا ہے؟ عبداللہ بتائیے آپ کہاں باؤنس کرنا ہے. ٹھیک ہے، کھڑے ہو جائیے آپ. ہاں، کہاں پہ باؤنس کرنا ہے؟ پانی میں، کیچڑ میں باؤنس کرنا ہے؟ نہیں. آپ کو کہاں باؤنس کرنا ہے؟ یہاں باؤنس کرنا ہے. اور کتنی بار کرنا ہے؟ 10 times. ہاں، اور 10 times وداؤٹ سلپ آپ نے کر لیا تو کیا ملنے والا ہے؟ ایک بڑا اسٹار. اور نہیں ہوا تو ایک چھوٹا اسٹار ضرور ملے گا. اوکے، اسٹارٹ. اگر دونوں نے 10 میں تو دونوں کے دونوں کو بڑے بڑے اسٹارز ملیں گے. ویری گڈ، چلیے اسٹارٹ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ویری گڈ، ماشاء اللہ. عبد اللہ از دا فرسٹ پرسن ٹو فنش دس، اور اس نے چیلنج کو اچیو کیا ہے، اور اسی وجہ سے عبد اللہ کو مل رہا ہے یہ بڑا اسٹار، بگ اسٹار. کون نیکسٹ ہے؟ حمزہ. عبد اللہ آپ ذرا سائڈ پہ آ جائیے. جزاک اللہ خیر، میں سائڈ پہ ہٹ جاتا ہوں. اسٹارٹ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ویری گڈ. نائنتھ والا آپ کا سلپ ہو گیا، لیکن آپ کا کیچڑ میں نہیں لینڈ ہوا، تو اس وجہ سے آپ کو ملتا ہے ایک چھوٹا اسٹار، لیکن یسرا سے بڑا اسٹار. لیکن عبداللہ تو باؤنس کر رہے تھے، وہ بال سے اچھا ہوا تھا. اوکے، نو پرابلم، بیٹھ جائیے، آپ کو ایک چانس ملے گا. عبداللہ آ جائیے یہاں پر. اور لاسٹ ہے خدا. خدا آپ کریں گے؟ کریں گے؟ ہاں، یس کریں گے. آپ کے لیے ایزی ہے، آپ کا یہ یہاں رہے گا. یہ یہاں رہے گا، آپ بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے، آپ کی ٹرن ہو چکی ہے. ہاں، آپ کو یہاں باؤنس کرنا ہے. ہاں، یہاں پہ باؤنس کرنا ہے، نہیں کرنا ہے. اوکے، اسٹینڈ اپ اور پکڑنا ہے بوتھ دا ہینڈ سے. چیئر کو نیچے رکھ دیجیے. یس، اسٹارٹ. آپ کی ٹرن ہو گئی ہے،
2, very good. 3, very good. 4, very good. 5, 5 slip ho gaya. No problem. No problem. Aap dijiye dusra ball. Ye lo. 6 bhi slip hai. No problem. 2 slip, 6. 6 mein se 2 slip. No problem. Try more. 7, 8 bhi slip hai. 9 भी स्लिप है. आप लोगों को कुछ किए बगैर ही जाना है इसके अंदर लगता है. आ जाओ इधर. चल दी 10, वेरी गुड माशाल्लाह. 10 में से कितने स्लिप? 4. हाँ 4. चलिए, आप लोगों ने माशाल्लाह ट्राई किया, इस वजह से आपको मिलने वाली है दो चीजें. खुदा को मिल रहा है एक छोटा स्टार, जैसे यूसरा को भी एक स्मॉल स्टार मिला है, अब्दुल्ला को मिल चुका है बड़ा स्टार, और हमजा को मिल रहा है एक बड़ा लेकिन अब्दुल्ला से छोटा स्टार. हमजा को मिल रहा है एक अब्दुल्ला से छोटा स्टार, लेकिन यूसरा हुदा से बिगर स्टार. और क्योंकि आप लोगों ने बहुत अच्छे से ट्राई किया, तो आपको मिल रहे हैं एक रबर बॉल आपको, एक आपको, एक प्लास्टिक बॉल आपको, और एक और प्लास्टिक बॉल आपके लिए. वेरी गुड माशाल्लाह. अब सीखने वाली बातें, सीखने वाली बातें में ध्यान दीजिए, क्योंकि मैं कुछ सवाल पूछने वाला हूँ. सबसे बड़ा रिश्ता दिया जाने. यस, सबसे बड़ा अब्दुल्ला का है. इसके अंदर ये स्पेस. यस, उसके अंदर है, पता है जी. सीखने वाली बात क्या है बच्चों, देखो आपको मैं बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बता रहा हूँ. अगर आप लोगों को ये बात समझ में आ गई ना, तो बहुत प्यारी बात बताने वाला हूँ. दो चीजें हैं, एक चीज है तहारा और एक चीज है नजासा. नजासा. तहारा क्या है? जैसे हम वजू करते हैं, नमाज की अहमियत देख चुके हैं, लेकिन नमाज कबूल नहीं होती जब तक वजू ना हो. तहारा नहीं होता. हाँ, तहारा ना हो, तहारा का हिस्सा है वजू. नमाज तब तक कबूल नहीं होती जब तक तहारा ना हो, तहारा का हिस्सा है वजू. अगर आपको नमाज पढ़ना है, बहुत अच्छे से जज्बा है, लेकिन वजू नहीं करना है, तो नमाज कबूल होगी? नहीं. नमाज कबूल नहीं होगी अगर तहारा ना हो. हाँ, और एक चीज है नजासा. नजासा यानी कुछ डर्टी चीजें हैं, जैसे यूरिन जिसे आप लोग पिशी कहते हैं, या टॉयलेट जो होता है ना, पखाना या टॉयलेट जिसे कहते हैं. हाँ, मालूम है आपको? हाँ, जी, जी, हाँ. करके जब हम टॉयलेट तो टॉयलेट जाते हैं तो वजू टूट जाता है ना, वो एक बात है. लेकिन मैं दूसरी बात बोल रहा हूँ. एक चीज है नजासा. नजासा यानी गंदी चीज, जैसे पेशाब है, टॉयलेट है, या जैसे डॉग होता है ना, डॉग का जो स्पिट होता है. हाँ, डॉग का स्पिट होता है ना, वो तो वो भी नजासा है, डर्टी है. तो नजासा में रूल क्या है? जब नमाज पढ़ते हैं, सवाल पूछने वाला हूं मैं, जब नमाज पढ़ते हैं तो हमारे कपड़ों पे, हमारे बॉडी पर, ना नमाज की जगह पर, तीन जगह पर नजासा नहीं होना चाहिए. कौन बताएगा कौन सी तीन जगह? उसे स्टार मिलेगा. नमाज के जगह पे. हाँ, अपने बॉडी पे और क्लोथ्स पे. वेरी गुड माशाल्लाह, वेरी गुड. तीनों जगह पे क्या होना चाहिए? क्या होना चाहिए? नजासा नहीं होना चाहिए. और नजासा मैंने एग्जांपल क्या दिया, जैसे यूरिन करते हैं ना, पिशी करते हैं, उसे क्या बोलते हैं? नजासा, डर्टी. हाँ, और टॉयलेट है, वो टॉयलेट क्या है? डर्टी. तो पॉइंट क्या है कि नजासा कहाँ नहीं होना चाहिए, आप लोग भी बताओ. नजासा किधर भी नहीं होना, किधर भी नहीं, ऐसा नहीं बोलो, कहाँ पे? नमाज की जगह, बॉडी पे और क्लोथ्स पे. अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं ना, नमाज की जगह पे गंदा नहीं होना चाहिए. यस, साफ होता है. यस, वेरी गुड. अब यहाँ कुछ लोग क्या करते हैं मालूम है आपको? कुछ लोग टॉयलेट जाते हैं, पिशी करते हैं, रोड पे करते हैं, कहीं भी करते हैं, टॉयलेट में भी जाते हैं, लेकिन वाटर नहीं यूज करते हैं, तो उनकी बॉडी पे कुछ होता है कि नहीं होता है? डर्टी. हाँ, डर्टी होता है. उसी वजह से कितनी इन्फेक्शन, बीमारी भी होती है. हाँ, तो इस्लाम ने मना किया. मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ, ये हदीस सही बुखारी में है. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो कब्रों के पास से गुजरे, दो ग्रेव्स, दो कब्रों के पास से. कब्र होती है ना, ग्रेव. हाँ, जहाँ पे कब्र के अंदर कौन होता है? कोई बरीड है ना, किसी का इंतकाल हो गया तो उसको कब्र में बरी करते हैं ना. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो कब्रों के पास से गुजरे. मर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कब्रें, बीच में से नहीं, उनके पास से गुजरे. फकाला इन्हुमा लयुअद्दिबानी, कहा उन्होंने कि ये दोनों को अजाब दिया जा रहा है. अजाब, इस अजाब को क्या बोलते हैं, कौन बताएगा? इस अजाब,
ये जो अजाब, अजाब मीनिंग क्या, अजाब का मतलब क्या, पनिशमेंट, पनिशमेंट, इन दोनों को पनिशमेंट दी जा रही है ग्रेव के अंदर। मालूम है ग्रेव के अंदर भी पनिशमेंट होती है, अजाबे कब्र बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, अजाबे कब्र। वो लोग क्यों, सुनो तो सही, क्यों, हाँ क्यों, उनको सजा दी जा रही थी ग्रेव के अंदर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया ये दोनों को ग्रेव के अंदर सजा दी जा रही है। हाँ इन्नहुमा लयुअज़िबानी वमा युअज़िबानी फी कबीर, लेकिन जिस चीज के लिए अजाब दिया जा रहा था वो कोई बहुत बड़ी चीज नहीं थी, बड़ी चीज नहीं थी, यानी बचना इजी था, बचना लेकिन ये दोनों उससे बचे नहीं, बचे अम्मा अहदुहुमा कान ला यस्ततीरु मिनल बौल, उनमें से एक जब पिशी करता था, यूरिन करता था, पेशाब करता था, तो उसके जो छींटे उड़ते हैं ना उससे अपने आप को बचाता नहीं था, वो उसके क्लोथ्स पे आते थे, उसकी बॉडी पे आते थे, रहने देता था वो। तो क्या हुआ अभी उसको, क्या मिल रहा है, पनिशमेंट, क्यों, क्योंकि नजासा डर्टी चीज क्या थी, उसकी बॉडी पे थी। वामल आखर दूसरा कहना यमशी बिन नमीमा, चुगली करता था, चुगली, चुगली मालूम है, हाँ, चुगली किसको बोलते हैं, जैसे कि कोई जो जो का जो एक जगह पे रहता है और दूसरी दूसरा लड़का उसकी कंप्लेन करता, कंप्लेन, हाँ मम्मी ये देखो, ये भाई, मम्मी देखो ये ऐसा, और देखो टीचर देखो ये ऐसा कर रहा है, और चुगली करके ना झगड़ा लगाना, बोले वो है ना झगड़ा लगाना, वो चुगली खास तौर से वो टाइप की चुगली। तो ये दोनों क्या हो रहा है अभी उसको, मींस ऐसा नहीं होता, पर जो जो भी मतलब, हाँ उसके अंदर वो भी होते हैं, कंप्लेंट बोलते हैं उसको, पर देखो कोई होता है हेल्प करने के लिए करे वो अलग बात है, उसको उसको चुगली बोलते हैं, हाँ हेल्प करने के लिए करे अलग बात है, लेकिन एक होता है झगड़ा लगाने के लिए कर रहे हैं। मालूम है तुम्हारे बारे में, अगर कोई बोले अब्दुल्ला तुम्हारे बारे में वो ये बोल रहा था, अब अब्दुल्ला को बुरा लगा, अब अब्दुल्ला जाके झगड़ा कर सकता है, ये झगड़ा लगाने वाली कंप्लेन, हाँ समझ रहे हैं आप, वो हम लोग बाद में और डिटेल में देखेंगे। अच्छा पता है आपको ये मिट्टी का पानी जो है ना ये नजासा है क्या, हाँ, ये नहीं है, नहीं, नहीं, ये नजासा नहीं है, क्योंकि मिट्टी से तो हम लोग तयमम करते थे, तयमम मालूम है जब पानी नहीं होता है, तो जब अपन को ठंडी लगती है, जब पानी ठंडी लगती है, नॉर्मल ठंडी के लिए नहीं है वो, लेकिन कोई बीमार है बहुत, या उसको, हाँ हाँ वो मैं बाद में बताने वाला हूँ डिटेल में। तो ये जो है ना एक्चुअली नजासा नहीं है, लेकिन आप लोग संभाल रहे थे कि नहीं संभाल रहे थे, आपको जब मैंने पूछा कि आपके कपड़े पे आ जाए पूरा तो आपको अच्छा लगेगा बुरा लगेगा, गंदा लगेगा है ना, तो जब इससे संभाल रहे थे तो वो नजासा से कितना संभालना चाहिए, बहुत संभालना, हाँ क्योंकि क्यों नहीं चाहिए, क्या नहीं चाहिए हम लोगों को, और नजासा अगर बॉडी पे है, कपड़ों पे है, तो क्या मिलेगा मरने के बाद, कब्र में जाएंगे तो क्या मिलेगा, अजाब कब्र बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, अजाब, हाँ अजाब कब्र, चाहिए नहीं चाहिए ना, तो बचाएंगे अपने आप को, कितने बच्चे हैं ना संभालते ही नहीं है, उनकी अम्मी बोलते हैं संभालो संभालो, लेकिन संभालते ही नहीं है। अच्छी हैबिट है कि हमें इससे बचना चाहिए, क्योंकि आज जो हैबिट बनेगी ना बड़े होके भी सेम हैबिट कंटिन्यू करते हैं लोग, तो आप लोग ये तहारा में क्लीनलीनेस में संभालेंगे इंशाल्लाह, हाँ इंशाल्लाह, टेक केयर, क्यों स्टार चाहिए, नहीं स्टार से बड़ी चीज चाहिए इंशाल्लाह, वहां पे आखिरत में जन्नत चाहिए, अजाब कब्र से बचना है इंशाल्लाह, हाँ तो ये बहुत अहम बात। आज हम अभी देखने वाले हैं हमारे आदाब सेक्शन में टॉयलेट मैनर्स, टॉयलेट मैनर्स, होता क्या है, हमारे दीन ने हमें बताया है क्या अच्छा है क्या बुरा है, जिंदगी कैसे गुजारनी है। टॉयलेट मैनर्स सीखने के लिए हमें वेस्टर्न वर्ल्ड में नहीं भेजा गया है कि वहां से जाके सीख के आओ, हमें सब चीज यहीं सिखाई गई। तो आइए स्टार्ट करते हैं टॉयलेट मैनर्स। अब टॉयलेट तो सबको जाना पड़ता है क्योंकि ये तो नीड ऑफ नेचर है, कॉल ऑफ नेचर भी बोलते हैं। आप में से कोई टॉयलेट जा रहा है, आप पहुंचते हैं टॉयलेट के दरवाजे पर, क्या करेंगे, ये दुआ के अंदर ज्यादा बेटर है कि आप इस तरह से पढ़ो, बिस्मिल्लाही अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिनल खुबसी वल खबाइस। तो जो बिस्मिल्लाह कहते हैं वो क्यों कहते हैं आपको मालूम है, उसके पीछे एक रीजन है, हाँ वो मैं आपको बताऊंगा। जी जी बिल्कुल सही, क्या आपको पता है जब हम कपड़े उतारते हैं और जब बिस्मिल्लाह कहते हैं, बिस्मिल्लाह कहते तो जिन नहीं, जिन हमें देख नहीं सकते, हाँ वो देख नहीं सकते हमें, उसकी क्या कैफियत है अल्लाह जानते हैं, क्योंकि वो गैब की बात है। डू यू नो बच्चों, अल्लाह ताला ने एंट्स, आपने एंट्स को देखा है, एंट्स को बनाया, कॉकरोच देखा है, कॉकरोच को बनाया, लायन देखा है, लायन को बनाया, अल्लाह ताला ने अलग अलग मखलूक बनाए, अल्लाह ताला ने जिनों को भी बनाया,
लेकिन जिनों की दुनिया हमसे छुपी हुई है, हम उनको नहीं देख सकते लेकिन वो लोग हमें देख सकते हैं। जरा ये बताओ कि दोनों में, इंसान और जिन में, ज्यादा हाई कौन है, ज्यादा ऊंचा कौन है? जिन, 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 जिन। नहीं, ज्यादा ऊंचे हम इंसान हैं। पता है आपको जिनों के जो सरदार है उनका नाम क्या है? शैतान। इब्लीस। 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 इब्लीस मीन शैतान। और इंसानों के जो पहले इंसान थे उनका नाम क्या है? आदम अलैहिस्सलाम। अच्छा अभी बताओ, आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया था कि इब्लीस के सामने सजदा करो, या इब्लीस को हुक्म दिया गया था कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने? इब्लीस को हुक्म दिया गया था कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करे, मना किया। हाँ, पता क्या चला कि इंसान क्रिएशन के हिसाब से, तखलीक के एतबार से, बनाने के एतबार से एक ऊंची क्रिएशन है। वलकद खलकनल इंसाना फी अहसनी तक्वीम। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने इंसान को बेहतरीन ढांचे में बनाया। अब ये इंसान जा रहा है टॉयलेट, तो टॉयलेट जहाँ जा रहे हैं, तो पता है आपको वो जगह पर गंदे जिन होते हैं। हम लोग दुआ पढ़ते हैं ना, अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। ए अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूँ मैं, ए अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूँ मैं, मिनल खुबुसी वल खबाइस। खुबुसी वल खबाइस की अलग अलग मीनिंग बताई गई है, उसमें से एक मीनिंग है मेल और फीमेल, उसके एसेंस से एक मीनिंग है मेल और फीमेल जिन। जो गंदे जिन होते हैं ना, वो लोग वहाँ होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर आप लोग अगर कहीं पे जाओ, कोई घर पे जाओ जहाँ एक बहुत अच्छा सोफा है, आराम से बैठ सकते हैं वहाँ, और एक गंदी सी जगह है, तो कहाँ बैठेंगे? सोफे पे बैठेंगे। लेकिन ये खुबसी वल खबाइस जाके कहाँ बैठेंगे? वो लोग वो गंदी जगह पे जाएंगे। तो वो टॉयलेट जो है ना, वहाँ पे वो खुबसी वल खबाइस होते हैं, और अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम उनके शर से, उनकी तकलीफ से, उनके प्रॉब्लम से हम लोग सेफ रहे, सेफ। तो हम लोग ये देखते हैं कि खुबसी वल खबाइस वहाँ पे होते हैं टॉयलेट, वहाँ पे गंदे जिन होते हैं। हाँ, जो हमें दिखते नहीं है वो होते हैं, लेकिन ज्यादा अल्लाह ताला ने ऊंचा मकाम किसे दिया है? इंसान को दिया है। और जब हम दुआ पढ़ते हैं तो अल्लाह हमारी हिफाजत करता है। आपको पता है बाइक चलाने से पहले हेलमेट पहनते हैं? हाँ। देखे हो आपने? हाँ, हमने देखा। हाँ? अब यहाँ टॉयलेट जाने से पहले दुआ पढ़नी चाहिए, वो आपका प्रोटेक्शन है। हेलमेट क्यों पहनते हैं? क्योंकि ये वो प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन है कि गिर गए तो सर पे लगेगा नहीं, वो हेलमेट होगी तो सेफ रहेगा सर। हाँ, लेकिन टॉयलेट जाते हैं तो टॉयलेट जाने से पहले क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। आपने कार में देखा है सीट बेल्ट होती है? सीट बेल्ट। हाँ। सीट बेल्ट क्यों होती है? क्योंकि ले जाए। हाँ, प्रोटेक्शन के लिए होती है। सीट बेल्ट क्यों होती है? सेफ्टी के लिए होती है। तो यहाँ हमारी सेफ्टी के लिए क्या है? बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। बिस्मिल्लाह क्यों है? इसीलिए पुलिस पकड़ते हैं कि हम लोग प्रोटेक्ट करें, मतलब कि yes, पुलिस चाहती है कि हम प्रोटेक्ट करें, दुआ से प्रोटेक्ट करें। अल्लाह ताला हमें इस दुआ के जरिए प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके बच्चों, याद रखो क्या दुआ है? बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। तिर्मिज़ी की हदीस सही सनद से मिलती है कि बिस्मिल्लाह भी पढ़ना चाहिए। बिस्मिल्लाह से हम जब कपड़े उतारेंगे तो वो हमें देख नहीं सकते हैं, और अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुबसी वल खबाइस से वो लोगों के शर से हम महफूज रहेंगे। फर्स्ट स्टेप क्लियर? ओके, एंटर हो गए। अब एंटर होना है तो कौन से लेग से एंटर होंगे बताओ? लेफ्ट लेग से एंटर होंगे। और बाहर निकलेंगे तब कौन सा लेग यूज करेंगे? और बाहर निकलेंगे तो कौन सी दुआ पढ़ेंगे? हदीस में आता है गुफरान का, ये सही सनद से है। गुफरान का मतलब अल्लाह हमें माफ कर दे। हाँ, अल्लाह ताला हमें माफ कर दे, क्योंकि वो टाइम पर जो है ना टॉयलेट के अंदर हम लोग जिक्र नहीं कर सकते हैं, हम लोग अस्कार नहीं पढ़ सकते हैं, टॉयलेट के अंदर हम लोग दुआ नहीं कर सकते हैं, तो हम लोग अल्लाह ताला के जिक्र से दूर है ना, तो हम अल्लाह से माफी मांग रहे हैं गुफरान का। ओके, गुफरान का कौन बोलेगा? गुफरान का मतलब अल्लाह हमें माफ कर दे। आगे बढ़ते हैं। टॉयलेट के अंदर जब जाते हैं तो कुछ बातें याद रखनी होती है। नंबर वन, कि अगर आप टॉयलेट कर रहे हैं तो वहां पर किबला रुख होकर के टॉयलेट नहीं करना चाहिए, ना किबले का ऑपोजिट डायरेक्शन करना चाहिए, बल्कि दूसरे डायरेक्शन में करना चाहिए। हदीस है, अगर मान लो मिसाल के तौर पे ये किबला है, ये किबला, और ये है उसका बैक साइड, तो किबला कौन सा किबला है ना, क्या किबला की नमाज पढ़ते हैं वो डायरेक्शन में टॉयलेट नहीं करना चाहिए, उसके बैक साइड पे भी नहीं करना चाहिए, उसके ऑपोजिट साइड पे करना चाहिए। समझ गए? ओके, नेक्स्ट। टॉयलेट के अंदर
हमें हदीस मिलती है कि जो बाथरूम जहाँ पे हम गुसल लेते हैं, जहाँ पे हम नहाते हैं, वहां पे टॉयलेट करने मना किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हाँ, बहुत लोग करते हैं, लेकिन वहां पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। हाँ, अगर किसी की मजबूरी है, प्रॉब्लम है, कोई और जगह नहीं है, फिर वो एक अलग बात है, वो देख सकता है, लेकिन वहां मना किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उससे जितना हो सके आदमी को बचना चाहिए। और हम क्या देखते हैं कि टॉयलेट के अंदर एक और चीज का ख्याल रखना होता है कि अगर मान लो पब्लिक टॉयलेट है, पब्लिक टॉयलेट कैसा होता है मालूम है, जहां बहुत सारे टॉयलेट्स होते हैं, तो उसके अंदर ख्याल रखना होता है कि कोई और आपके प्राइवेट पार्ट्स को नहीं देखे। हाँ, आपके प्राइवेट पार्ट्स होते हैं, प्राइवेट पार्ट्स किसको बोलते हैं, जो इसी प्लेस है वो सब है ना, उसको कोई और नहीं देखे, उसका ख्याल रखना चाहिए। हाँ, बच्चे बहुत छोटे होते हैं, उनको नहीं आता है तो उनकी मम्मी संभालते हैं, लेकिन जैसे बड़े होंगे तो उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए। बच्चे बड़े होते हैं फिर भी नहीं ख्याल रखे तो बहुत गलत बात हो जाएगी। हाँ, और टॉयलेट में एक चीज का बहुत ख्याल रखना चाहिए कि पिशी उड़कर हमारे कपड़ों पर, हमारे बॉडी पर नहीं आए। अच्छा, अगर आ गई, अगर आ गई तो क्या करेंगे, अगर इतने पोर्शन पे आई तो फुल कपड़े बदलेंगे, नहीं वॉश कर देने का थोड़ा, इतना वॉश कर लो, इतने पोर्शन पे आई तो इतना वॉश कर लो। और कुछ लोग क्या बोलते हैं, बोलते हैं इतने पोर्शन पे अगर टॉयलेट लग गई, वो लोग बोलते हैं मुझे गुसल लेना पड़ेगा। बात बात कहां से, इतने पोर्शन पे लगा तो इतना वॉश करो, इतने पे लगा तो इतना वॉश करो, जितना लगा उतना वॉश करो, अल्हम्दुलिल्लाह नो प्रॉब्लम, अल्हम्दुलिल्लाह नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे क्या मसला है कि लगने नहीं दे दो, इसलिए ख्याल रखो इंशाल्लाह। हाँ, अच्छा, टॉयलेट को फिर करने के बाद गंदा छोड़ना चाहिए या साफ, साफ क्लीन रखना चाहिए, क्यों, तकलीफ पहुंचेगी ना। अच्छा, आप अगर आप टॉयलेट में जाओ और बहुत गंदा टॉयलेट है तो आपको अच्छा लगेगा बुरा लगेगा, बुरा लगेगा आपको, आप गए, आप अभी तक ये नहीं हो, आप पहुंचे और जाके देखिए बहुत गंदा है, तो अच्छा लगेगा बुरा लगेगा, बुरा। तो आपके जाने के बाद जो जाएगा उसको बुरा लगेगा नहीं लगेगा, अगर आप गंदा छोड़ोगे तो बुरा लगेगा नहीं लगेगा। अगर कोई बाथरूम में जाएगा तो फिर बहुत गंदा रहेगा तो उसको क्लीन करके निकलेगा तो फिर उसको सवाब मिलेगा। हाँ, तो यहाँ क्या है, इस बात का ख्याल रखो जो खुद के लिए पसंद करते हो, जो तुम्हें खुद के लिए अच्छा लगता है ना कि साफ टॉयलेट मिले, तो अपने भाई के लिए भी पसंद करो, बाद में जो जाएगा उसके लिए भी वही होगा कि साफ टॉयलेट है, तो टॉयलेट गंदा नहीं होना चाहिए। अगर कुछ बाहर निकल आया तो उसको वॉश कर लेना चाहिए, खुद ही वॉश कर लो। हाँ, गंदा मत छोड़ा करो, फ्लश करना है तो फ्लश करो, नहीं तो पानी भर के डालो, लेकिन क्लीन छोड़ो, गंदा नहीं होना चाहिए। ओके, और एक चीज कि टॉयलेट में बैठ के पिशी करना चाहिए कि खड़े होकर, बैठ के करना चाहिए। हाँ, खड़े होके करना नहीं चाहिए। हाँ, अगर आप कहीं पर कोई बहुत गंदी जगह पे गए हो, जहाँ पे बहुत गंदगी है, वहां बैठेंगे तो उल्टा गंदगी अपने ऊपर आ सकती है, तो उस सिचुएशन में स्कॉलर ने बताया वहां पर खड़े होके कर सकते हैं। अगर बहुत गंदी जगह पे हो आप, मतलब जैसे कोई कूड़े का डंप है बहुत बड़ा, वहां पे ही जाके करना है। अच्छा, ये बात पता चला कि बाहर कुछ लोग है ना रस्ते पे टॉयलेट करते हैं, ये सही गलत है, क्यों, क्यों, क्यों रॉन्ग है, क्योंकि फिर सब रोड गंदा हो जाएगा। हाँ, और सब जो जब जो पीपल जो रास्ते में चलते हैं उन लोग को तकलीफ होगी। हाँ, और पूरी बात आनी लगेगी, स्मेल आएगी, और स्मेल आएगी, ये बहुत गंदा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो लानत वाली चीज से बचो, लानत लानत अल्लाह की कर्स, अल्लाह की सजा वाली चीज से, दो चीज से बचो। यतखल्ला फी तरीके नास, सुनो सुनो सुनो, यतखल्ला फी तरीके नास, लोगों के रास्ते पे जाके टॉयलेट करना, जहाँ पे लोग चलते हैं वहां पे जाके टॉयलेट करना, ये क्या है, लानत वाली चीज है। जितने लोगों को स्मेल आएगी उतने सजा मिलेगी, जितने लोगों को तकलीफ होगी उतनी सजा मिलती रहेगी मिलती रहेगी। ये तो खल्ला फी तरीके नास ऐ फी ज़िल्लिहिम, या साया, साया होता है ना, साया, साया किसे बोलते हैं, ट्री का शेड होता है, ट्री का शेड है, वहां सब लोग जाके बैठते हैं, वहां पे जाके किसी ने टॉयलेट कर लिया, तो ये क्या है, लानत वाली चीज है, ये गंदी चीज है, ये करना चाहिए। ओके, कभी अगर मान लो आप बाहर हो और टॉयलेट आई तो क्या करेंगे, आप रोड पे हो और टॉयलेट आ गई तो क्या करेंगे, माशाल्लाह वो भी कर सकते हैं, और पब्लिक टॉयलेट भी हो सकता है, पब्लिक टॉयलेट, और अगर आप जंगल में हो यदि टॉयलेट जाना है तो, तो फिर जिधर लोग नहीं रहते उधर करना था, जहाँ पे बिल्कुल जहाँ पे, हाँ, और अपने आप को ख्याल रखें। तो ये है कुछ टॉयलेट के मैनर्स। बच्चों याद रखो हमें हर जगह पर ये फॉलो करना है इंशाल्लाह। इस्लाम जो है ना वो हमें ये भी सिखा रहा है कि टॉयलेट में जाकर किस तरह से अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, ताकि हम गंदी चीज, गलत चीज, गुनाह की चीज ना करें।
लेकिन कितने लोग हैं जीते हैं लेकिन ये नहीं सोचते हैं कि कैसे जीना है, बस जी रहे हैं। तो हम लोग एनिमल है क्या? एनिमल्स होते हैं ना, एनिमल्स भी है ना, कई बार कैट आप देखोगे ना तो कैट भी आकर ना टॉयलेट में संभालती है, वो मिट्टी खोदती है उसके अंदर करती है, उसके बाद उसको उठा देती है। लेकिन जो इंसान ये सब सोचते नहीं है ना, वो लोग तो एनिमल से भी बुरे हो जाते हैं, है ना, एनिमल से भी बुरे। लेकिन हम देखते हैं कि अल्लाह ने जो दीन दिया उसमें हमें सही तरीका सिखाया। देखते रहिए प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम, अच्छी अच्छी बातें आती रहेगी इंशाल्लाह। फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में। जज़ाकल्लाह खैर, वा आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।